بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وحبيبنا وسندنا وشفيعنا وايدنا وروحنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه وشفاء ورحمه للمؤمنين ولا يزيد الظالمين الا خسارا وقال ايضا ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات الى اخر الايه وقال ايضا اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم پہلے تعلیم سے تم مور دیے جاؤ گے پھر کسی جرم سے جور دیے جاؤ گے پہلے تعلیم سے تم مور دیے جاؤ گے پھر کسی جرم سے جور دیے جاؤ گے ہاتھ سے ہاتھ کی زنجیر ملا کر نکلو ورنہ دھاگے کی طرح تم توڑ دیے جاؤ گے وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خوار ہوئے تاریکِ قرآن ہو کر اقبال بڑا اپدیشک ہے من باتوں میں موہ لیتا ہے گفتار کا یہ غازی تو بنا کردار کا غازی بن نہ سکا مسجد تو بنا لی شبر میں ایمان کی حرارت والوں نے من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں میں نمازی بن نہ سکا محترم سامعین برادران اسلام آپ کا یہ پروگرام آخری مرحلے میں ہے چونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ مجمع بکھر گیا ہے آپ لوگوں کو زیادہ دیر اب نہیں روکا جائے گا کچھ ہی دیر میں آپ کے سامنے بات کروں گا اس کے بعد شاید مولانا فیروز صاحب ہیں وہ بیان کریں گے اور یہ پروگرام ختم ہو جائے گا بس ضرورت اس بات کی ہے کہ تھوڑی دیر ہی سے ہی تھوڑی سی بات سے ہی آپ جو سنیں ذرا صحیح سے سنیں جم کر سنیں مل کر بیٹھیں تو انشاءاللہ اس بات کا اثر ہوگا اور آپ کے دل میں وہ بات جگہ پکڑے گی پھر انشاءاللہ جو لوگ چلے گئے ہیں وہ پچھتائیں گے اس بات پر کہ کاش میں نہیں آتا مجھے کچھ دیر بعد آنا چاہیے لیکن آپ کو ذرا آگے ہونا ہوگا ذرا وہ جو پیچھے میرے بھائی ہیں ذرا آگے آگے سب لوگ ذرا مل کر بیٹھئے آجائیے آجائیے وہاں جو بیٹھے ہیں وہ لوگ سب آجائیے آگے آجائیے مل کر بیٹھئے دعا ہو جانی ہے کوئی زیادہ دیر اب آپ کو بیٹھنا نہیں ہے نہ آپ کو زحمت دی جائے گی آپ کو پریشان کرنا نہیں ہے مقصد یہ ہے کہ تھوڑی دیر ہو اچھی بات ہو کام کی بات ہو اس کو ٹھیک سے ہم سنیں ورنہ پوری رات جاگے رہنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے آپ حضرات ذرا قریب آ جائیے جو لوگ میلے میں اور ٹھیلے میں ادھر ادھر گھوم رہے ہیں دکانوں پر ہیں ان سے میں گزارش کرتا ہوں کہ تھوڑی دیر کے لیے یہاں آ جائیے اس کے بعد پھر آپ چلے جائیے گا نیند کی آغوش میں جا کر آپ سو جائیے یا میلہ کرتے رہیے لیکن تھوڑی دیر کے لیے آپ آ جائیے جو لوگ بھی میری آواز سن رہے ہیں مجھے امید ہے کہ حضرت مولانا محمد یونس صاحب نے اور یہاں کے لوگوں نے جو اس پروگرام کو سجایا ہے اس سے کچھ نہ کچھ تھوڑا سا فائدہ اور آپ حاصل کر لیجئے یقین مانیے کہ اتنے علماء آپ کو ایک ساتھ نہیں مل سکیں گے پہلی بات میں آپ سے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جلسہ جلسہ دستار بندی ہے یہ جلسہ دستار بندی اس لیے ہے کہ اس مدرسے میں چند بچوں نے قرآن کریم کو اپنے سینے میں محفوظ کیا اور
कुरान करीम को अल्हम्दुलिल्लाह से लेकर वन्नास तक उन्होंने जबानी याद करके अपने उस्ताद को सुना दिया। आज अगर कुरान का नुस्खा न भी रहे, कुरान के नुस्खे जला भी दिए जाएं, दुनिया में कहीं भी कुरान किताब की शक्ल में मौजूद न भी हो, तो भी हमारे ये हुफाज जिनके सरों पे आज दस्तार रखी गई, हमारे वो हुफाज जो पहले से हाफिज हैं, जो रमजान में तरावी सुनाते हैं, उन्हें याद है, उनकी याददाश्त से कुरान करीम को दोबारा लिखा जा सकता है। कोई माई का लाल दुनिया में कोई ऐसी किताब पेश नहीं कर सकता है कि जिस किताब का अलिफ से या तक ए से जेड तक शुरू से लेके अखीर तक किसी को याद हो। तौरात आसमान की किताब थी लेकिन किसी को याद नहीं, इंजील आसमान की किताब थी लेकिन किसी को याद नहीं, जबूर आसमान की किताब थी लेकिन नबियों के अलावा या आसमानी किताब भी किसी उम्मती को याद नहीं। गीता हो, वेद हो, चाहे ऋग्वेद हो, यजुर्वेद हो, सामवेद हो, कोई भी मजहबी किताब हो, किसी भी मजहब वाले को मुकम्मल किताब याद नहीं है। अगर कोई किताब अलिफ से लेकर या तक शुरू से लेकर अखीर तक किसी को याद है तो वो किताब सिर्फ और सिर्फ कुरान करीम है। ये कुरान करीम की खसूसियत है कि इसके 600 सफहात, 300 पन्ना, 6,540 रुकू और इस तरह 6,666 आयतें। एक छोटा सा बच्चा जो 10 साल की उम्र का होता है, जिसे अभी जिंदगी गुजारना नहीं आता, जो सही से जी नहीं सकता है, जो सही से बाजार जाकर हाट जाकर सामान नहीं खरीद सकता है, उसके सीने में ये 6,666 आयतें महफूज हो जाती हैं। ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला का ये एजाज है और ये कुरान करीम का मुअज्जज़ा है। अल्लाह ने कुरान करीम में ऐलान फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। हमीने कुरान को नाजिल किया है, हम ही कुरान को महफूज करने वाले हैं, हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। ऐ लोगों, आपने और हमने आज कुरान करीम को क्या समझ लिया है? वो एक आम किताब समझ लिया कि जैसे जाइए कुतुबखाने की जगह पर, मकतबा में जाइए, आप दूसरी किताब को खरीदते हैं, वैसे कुरान के एक नुस्खे को 200-400 रुपए दिया, उसे खरीद कर लेकर आ गया। आप कुरान को लाते हैं, अपने ताकों पे रख देते हैं, ताकों में सजा कर रख देते हैं। आप कुरान को लाते हैं, अगर आपके घर में किसी का इंतकाल हो गया, मुर्दे मर गए, तो मुर्दों को बख्शवाने के लिए आप कुरान करीम को निकालते हैं। आपने कुरान को मुर्दों को बख्शवाने का जरिया समझ लिया। आपने कुरान करीम को क्या समझा? आपने कुरान करीम को अपनी बेटी को शादी में जहेज देने के लिए एक कुरान का नुस्खा लाते हैं, उस पर खूबसूरत सा गिलाफ खरीद के लाते हैं या बनवाते हैं और उसे लगा कर दे देते हैं। आपके घर में कुरान रखा रहता है ताकों पर, एक साल दो साल गुजर जाते हैं, कोई उस कुरान को उठाता नहीं है, उसे खोल कर पढ़ता भी नहीं है। कुरान इसलिए नहीं आया था, बल्कि उसका नाम ही कुरान है, जिसके माने हैं पढ़ी जाने वाली किताब। वो बार बार पढ़ी जाने के लिए थी, वो बार बार तिलावत के लिए थी। कुरान इसलिए आया था ताकि एक मुसलमान को ये जिल्लत से नीचे से ऊपर की तरफ ले जाए, बुलंदी की तरफ ले जाए। वो अगर घटिया बन गया है तो उसे ऊंचा किया जाएगा, उसे इज्जत दी जाएगी, उसे रफ़त दी जाएगी, गुलामियत की चक्की से निकालकर हुकूमत के औजे सुरैया पर उसे पहुंचाया जाएगा। ये किताब मुसलमानों की बुलंदी का जरिया था। इन्नल्लाह यरफ़ऊ बिहादल किताब अक़वामन व यज़अऊ बिही आखरीन। अल्लाह तबारक व तआला इस किताब के जरिया कुछ कौमों को बुलंद करता है, कुछ कौमों को घटा देता है। ये कुरान इसलिए आया था ताकि आप अगर इसे थाम लेते, आप अगर कुरान की तिलावत करते, आपके घर में रोजी की कमी नहीं होती, आपकी बेटियां, आपकी बहू अगर रात के वक्त में इशा की नमाज के बाद, इशा के वक्त में घर में सूरह वाकिया की तिलावत करती, खुदा की कसम आपके घर में रोजी की कमी नहीं होती। कुरान इसलिए आया था कि आप अगर बीमार हो जाएं, आपको जिस्मानी मर्ज हो,
या आप पर जिन्नात सवार हो जाए, आपके घर में शैतान आए, अगर आप कुरान की तिलावत करते तो आपके घर में जिन्नात नहीं आता, आपके घर में शयातीन नहीं आते। आप कुरान की तिलावत करते, आपको जिस्मानी मर्ज से जो बीमार होते हैं, आप तरह तरह की बीमारी आपको होती है जिसकी वजह से डॉक्टरों के यहाँ जाते हैं, अल्लाह ताला उससे भी आपको शिफा देता। मैं नहीं कहता, कुरान ने साफ ऐलान किया है, وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرَانِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ। हमने कुरान को नाजिल किया है, ये कुरान क्या है, ये लोगों के लिए शिफा है, लोगों के लिए सेहत याबी का जरिया है, लोगों के लिए बीमारी से बचने का जरिया है, लोगों को रूहानी बीमारी से भी बचाता है, लोगों को जिस्मानी बीमारी से बचाता है। ये कुरान क्या था? रहमतुल लिल मोमिनीन, मोमिनों के लिए रहमत का जरिया था, मोमिनों के लिए आसानी का जरिया था। लेकिन हैरत है, अफसोस है कि मुसलमानों ने इस कुरान को मुर्दे को बख्शवाने का जरिया समझ लिया, इस कुरान को बेटी को जहेज में देने का जरिया समझ लिया, इस कुरान को खरीद कर ताकों में सजाने का जरिया समझ लिया। ये कुरान ताकों में सजाने के लिए नहीं, ये कुरान आपकी जिंदगी को बदलने के लिए था, ये कुरान आपकी जिंदगी को बदलने के लिए था, ये कुरान इसलिए था ताकि दुनिया में रहते हुए आपको इज्जत के का जरिया दे, आपको बुलंदी दे, आपको गलबा दे। ये कुरान इसलिए था ताकि आपके लिए रहमत का जरिया बने, आपके लिए आसानी का जरिया बने। ये कुरान नुकसान अगर पहुंचाता है उन लोगों को पहुंचाता है जो कुरान का मुनकिर है, जो कुरान का इनकार करता है। वला यजीदु ज़ालिमीना इल्ला खसारा, नुकसान होगा तो जालिमों को होगा, नुकसान होगा तो काफिरों को होगा। लेकिन सूरत हाल क्या है कि आज मुसलमान कुरान रहते हुए जलील हो रहा है, रुस्वा हो रहा है, बेइज्जत हो रहा है, गुलामी की जिंदगी बसर कर रहा है, हुकूमत दूसरा कर रहा है और इसे उसकी बात मानना पड़ रहा है। ये कुरान कोई मामूली किताब नहीं थी। आज हमने इस कुरान को छोड़ दिया। मैंने एक शेर पढ़ा, वो मुअज्जज थे जमाने में मुसलमान होकर, और तुम साल हुए तारीख कुरान होकर, तुमने कुरान को छोड़ दिया इसलिए आज तुम जलील हो रहे, आज तुम रुस्वा हो। आपको अंदाजा नहीं है ये कुरान कितनी मुशक्कतों के साथ हम तक पहुंचा है। आज आपको किताबी शक्ल में मिल जाता है, पन्ना पलटते हैं तो समझ में आ जाता है कि ये कुरान है। नहीं, इस कुरान को पहुंचाने के लिए हम सब क्या आका व मौला ताजदारे तथा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सफा की पहाड़ी पर चढ़कर ऐलान किया तो खुद आपके चचा ने आपकी मुखालफत की, लोगों ने आपको जादूगर कहा, लोगों ने आप पर ताने कसे, लोगों ने आपकी बेटी को तलाक दिलवा दिया ताकि बाप के सीने पे बेटी की तलाक का जो सदमा होता है वो सदमा आप पर हो। आपकी दो दो बेटी को तलाक दे दी गई इसलिए कि आप कुरान करीम को लेकर उठे थे कि आप कुरान का पैगाम लोगों में पहुंचाएंगे। आपके गले में रस्सी लगाकर खींची जाती थी इतना जोर से कि लगता था आपकी जान चली जाएगी। आप जब सजदे में जाते आपके बदन पे ओझ रख दिया जाता था ताकि आप सजदे से सर न उठा सके। आप इसी कुरान के पैगाम को लेकर जब ताइफ से जमीन पे गए, लोगों को बतलाया कि देखो मैं तुम्हारे पास कुरान लेकर आया हूँ, तो लुच्चों लुफंगों ने क्या किया, रास्ते के दोनों किनारे पर कुछ गुंडे और औदाश को खड़ा कर दिया जिसके हाथ में पत्थर था और दोनों तरफ से मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर मारा गया जिसकी बिना पर खून से आप लोग लहान हो गए। इतना खून बहा आपके जूते मुबारक खून से भर गए थे, आपने चलने की सकत नहीं रही, आप चल नहीं सकते थे। सैयद बिन हारसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपको सहारा देकर वहां से बागीचे में ले गए और बागीचे में आपको ठिकाना दिया। ये कुरान पहुंचाने के लिए हजरत सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम ने कितनी कुर्बानी दी। हजरत अम्मार बिन यासिर उनके सामने उनकी माँ सुमैया को शहीद कर दिया गया, उनके बाप यासिर को शहीद कर दिया गया, हजरत बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को जमीन पर लेटा कर मारा जाता था, उनके बदन पर 80-80 मन का पत्थर रख दिया जाता था, उनपे
कोड़े इतने बरसाए जाते थे कि उनका बदन करेला की तरह फट जाता था। फिर गरम बालू गरम रेत इस जख्म में डाला जाता था। वो चिल्लाते थे, सिर्फ एक बात कही जाती थी कि तुम मोहम्मद का इंतजार कर दो। ये कुरान पहुंचाने के लिए हमारे सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम ने अपना घर छोड़ा, जमीन छोड़ी, जायदाद छोड़ा, अपना वतन छोड़ा। मक्के की सरजमीन छोड़कर वो हबशा की सरजमीन पे गए, मक्के की सरजमीन को छोड़कर वो मदीने मुनव्वरा गए। इतनी मुशक्कतों के बाद ये कुरान हम तक पहुंचाते, ये कुरान की आयतें हम तक आई हैं। फिर सहाबा इकराम के बाद औलिया एजाज ने, ताबईन ने, तबे ताबईन ने न जाने कितनी कुर्बानियां दी हैं। तो आज ये कुरान हमारे हाथ में मौजूद है। हमने समझा कि आसानी के साथ ही आ गया है। अगर आपके हाथ में रोटी हो, दस्तरखान पे रखी हुई है, आप उस रोटी को उठाकर फेंक देते हैं, आपका वो बाप जिसने जमीन जोतकर गेहूं का बीज बोकर फिर उसे काटकर उसे आटा की शक्ल में पिसवाकर फिर आपकी अम्मा उसे गोंद कर तावे पे डालकर पकाकर आपके सामने लाकर पेश किया है, तो बताइए आपके बाप को कितना गुस्सा आएगा, आपकी माँ को कितना गुस्सा आएगा कि आपने वो रोटी जो इतनी मेहनत और मशक्कत के बाद आया था आप उसे उठाकर फेंक देते। ये कुरान बड़ी मेहनतों और मशक्कतों के बाद आप तक पहुंचा है। और कुफार दुश्मनान इस्लाम आज लगे हुए इस बात पर कि कुरान हमसे छीन लें। जिन जगहों पर कुरान पढ़ाया जा रहा है उन जगहों को बंद कर दें। वो मदरसों को बंद करना चाहते हैं, वो कुरान से मुसलमानों को महरूम रखना चाहते हैं। आप सुन लीजिए, कुछ ही दिनों पहले की बात है, बुखारा समरकंद की जमीन पर 1921 में जब कम्युनिस्ट का गलबा हुआ था, वहां के लोगों से कुरान छीन लिया गया, घर से कुरान निकाला गया, कुरान को जला कर राख कर दिया गया, उसे निकाला गया और उसे जला दिया गया। कुरान के हाफिज और आलिम को ट्रेन पर सवार किया गया और दो ट्रेन पर आपस में दोनों ट्रेन को टकरा दिया गया। इस स्टेशन पर उस स्टेशन पर उलमा वफाज को सवार किया गया। सुनसान जगह पर गैर आबाद जगह पर एक मैदान में दोनों ट्रेन को आपस में टकराया गया, जिसकी बिना पर तमाम उलमा वफाज के परस्ते उड़ गए। जो उलमा वफाज थे उन्हें जहाज पे सवार करके बर्फ के इलाके में जहाँ बर्फ होता है वहाँ गिराया गया, जहाँ वो ठुटर कर जहाँ ठंडक से वो मर गए और मौत के दहाने में चले गए। जिसे पता चलता था कि इसके घर में कुरान है, कुरान का एक पन्ना भी मिलता था, घर के तमाम लोगों को जेल की सलाखों में डाल दिया जाता था। बच्चों को पुलिस चॉकलेट देती थी और पूछती थी कि बेटा करो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर कोई बच्चा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता था उसके घर से तमाम लोगों को बुलाकर उसे गोली मार दी जाती थी, उसे गोली से उड़ा दिया जाता था। उसने ये पाबंदी लगा दी थी कि दाएं तरफ से जो भी तहरीर लिखी जाती है, चाहे वो जो भी जबान हो, उस जबान का लिखना मना था, उस कागज का रखना मना था। कोई एक कागज भी अरबी जबान का नहीं रख सकता था, कुरान तो बहुत दूर की बात है, कोई एक कागज भी वहाँ नहीं रख सकता था। वहाँ ये किया कि पानी के बोतल को महंगा कर दिया, शराब को सस्ता कर दिया ताकि मुसलमान शराब को खरीद कर पिए। वहाँ ये किया गया कि होटल में सब्जी को महंगा कर दिया गया, सूअर के गोश्त के कबाब को सस्ता कर दिया गया, सब्जी को महंगा कर दिया गया ताकि लोग यही हराम गोश्त को खरीदे और उसे खाए। हर एक पे पाबंदी लगा दी गई कि उसके घर में शराब होनी चाहिए, उसके घर में नंगी तस्वीरें होनी चाहिए। ऐ मुसलमानों, जब कुरान का नुस्खा उनसे छीना गया, मुसलसल 70 साल तक उन पे जुल्म और सितम किए गए, उन पे जुल्म का पहाड़ तोड़ा गया, उनको नसीब नहीं हुआ कि वो कुरान का कोई नुस्खा देख सके, कुरान जैसी किताब को अपने हाथ में उठा सके। 1991 में जब वो मुल्क आजाद हुआ,
हुआ, कम्युनिस्टों के गलबे से आजाद हुआ, तो लोगों के पास कुरान का कोई नुस्खा मौजूद नहीं था। लेकिन आपको सुनकर हैरत होगी कि वहाँ बहुत से बच्चे थे जिसे कुरान मुकम्मल याद था, उसे ज़बानी याद था, वो कुरान का हाफिज था। खुद वहाँ का मुफ्ती आजम कहता है कि उस जमाने में जब कम्युनिस्ट का गलबा हुआ था, हमारे लोगों ने ये किया कि अपने आंगन के अंदर खाना बनाया, जमीन के गड्ढे किए और नीचे अपने बच्चों को भेज दिया, छह छह महीने के लिए अपने बच्चों को नीचे तहखाने में भेज दिया, इसके साथ एक उस्ताद को दे दिया और ऊपर से बंद कर दिया। आंगन में शराब रख दी गई, नंगी तस्वीर रख दी गई ताकि लोगों को ये लगे ये तो कम्युनिस्ट है, ये मुसलमान नहीं है। माँ ऊपर में झाड़ू लगाती थी, उसका बच्चा उसके पांव के नीचे तहखाने में प्राण पड़ रहा होता था। लेकिन माँ का ममता इस बात की इजाजत नहीं देती कि एक नजर अपने बच्चे को देख लें। इस तरह उन्होंने अपने बच्चों को कुरान पढ़ाया। उन लोगों ने सूरत हाल ही अपनाई कि रोजाना एक जनाजा लेता था कि कोई आदमी मर गया है और जनाजे को कब्रिस्तान में दफनाने के लिए ले जाता था। कोई मरता नहीं था, मस्नूई जनाजा बनाता था, अपने मन से बनाकर लेके जाता था। छोटे छोटे बच्चे भी जाते थे कब्र के पास खड़े होकर बच्चों को पढ़ाया करते थे। जब पुलिस के लोग आते थे तो अचानक खुद वो मुर्दा को डाल देता था, मुर्दा नहीं होता था, वो तो बनाया हुआ था, डाल देता था, मिट्टी डालने लगता था ताकि वो लोग ये समझे कि कोई मर गया है। इस तरह उन लोगों ने कुरान करीम को महफूज रखा। जब 1991 में ऐलान हुआ कि है किसी के पास कुरान का नुस्खा, वो लाए और जमा करे सरकारी तहवील में दे, तो किसी के पास कुरान का नुस्खा कागज की शक्ल में मौजूद नहीं था। लोगों ने ट्रक पर लोहे की चादरें सवार की, बड़ी बड़ी लोहे की चादर को लेकर आया और लाकर रख दिया। पूछा ये लोहा है, इसको क्यों लेकर आए हो, हमें तो कुरान का नुस्खा चाहिए। उन्होंने टॉर्च से दिखलाया कि देखो इस पर क्या है। उस पर जब देखा तो देखा कि कुरान लिखा हुआ है। लोगों ने क्या किया, वहाँ पर लेकर आए इस चीज को, खजूर के पत्तों को, और खजूर के पत्ते पे कुरान उन लोगों ने लिख कर रखा था। उन लोगों को कागज पर कुरान देखना नसीब नहीं हो रहा था, वो कुरान को देखने के लिए तरस रहे थे। उन लोगों ने लोहे पे खोद खोद कर कुरान को लिखा। उन्होंने कागज के बजाय खजूर के पत्तों पर खोद खोद कर कुरान लिखा और इस तरह उन लोगों ने लाकर जमा किया। इसके बाद जब वहाँ सफर सफर हुआ नक्शबंदी का, पाकिस्तान की सरजमीन के थे, जब वहाँ जाते हैं एक जगह आते हैं तो एक जवान कहता है चलिए मेरी माँ के पास, मेरी अम्मी आपको बुला रही है। जब ये उनकी माँ के पास जाते हैं, उसकी अम्मी जो कि 16 साल की नौजवान थी जब कम्युनिस्ट का गलबा हुआ था, उसने अपनी इज्जत की परवाह किए बगैर बाज़ाब्ता अलल ऐलान अजान देती थी, उसे पुलिस मारती थी, उसके मुंह से उसके बदन के हिस्से से खून निकलता था, लेकिन वो उससे पास नहीं आती थी। लोग कहते थे ये दीवानी है, ये पागल है, लेकिन इसी तरह उसने 70 साल अपनी जिंदगी के गुजार दिए। आखिरी मरहले में थी, बिस्तर पर थी, मौत के दहाने पर थी। वो सबसे पहले जब मौलाना ज़ुल्फ़िकार वहाँ जाते हैं तो वो ये कहते हैं कि सुना है आप पाकिस्तान से तशरीफ लाए हैं, आपके पास अगर कोई कुरान का नुस्खा है तो मुझे दे दीजिए, मैं कुरान का नुस्खा देखना चाहता हूँ। माशाल्लाह, आज यहाँ से जाते हैं बुक स्टॉल पर जहाँ किताबें बिकती है, आसानी से 200-400 रुपए दिए कुरान लेकर आ जाते हैं। लोगों, गैरों की निगाहें इस बात पर है, लेकिन गैरों से शिकवा कौन करेगा, शिकवा तो अपनों से है, उसने कुरान को छोड़ दिया, उसकी मस्जिद में कुरान रखा रहता है। अगर मुअज्जिन को साफ करने की नौबत आए तभी कुरान को जगह से उठाता है और उसकी गंदगी को साफ करता है। आप देख लीजिए मस्जिदों में कुरान रखा हुआ है। मुसलमानों को तो ये भी तौफीक नहीं हो रही है, अगर कोई इंतकाल कर गया तो मस्जिद में पारे रखे हुए, वहां से पारा आता है और उसी पारे के जरिए कुरान पढ़ा जा रहा है। उसके घर में कुरान नहीं, अगर एक मुसलमान अपने घर में 5 आदमी उसका है तो उसके घर में 5 कुरान होना चाहिए। सुबह भी कुरान खुले, शाम में भी कुरान खुले। आप अगर
40 साल की उम्र को पहुंच गए हैं तो भी आपकी जरूरत है, आप किसी इमाम को पकड़िए, किसी मौलाना को पकड़िए, कहिए 10 मिनट मुझे दो, 10 मिनट रोजाना, रोज 10 मिनट अगर आप लेंगे, अल्हम्दो एक दिन में पढ़ लीजिए, लिल्लाही दूसरे दिन में पढ़ लीजिए, रब्बिल तीसरे दिन में पढ़ लीजिए, आलमीन चौथे दिन में पढ़ लीजिए, आप एक साल में कुरान का इतना हिस्सा जान जाएंगे कि आप आसानी से कुरान पढ़ सकते हैं। लेकिन आपको रोजाना 10 मिनट देना होगा। आप रोजाना जगते हैं, अपने खेत पे जाते हैं, खेत में पानी की जरूरत तो पानी देते हैं, खेत में खाद की जरूरत खाद देते हैं, आप गेहूं के मौसम में भी खेत में, मकई के मौसम में भी खेत में, हर मौसम में खेत जाते हैं, खेत खलियान जाते हैं, काम काज करते हैं, खेत जाने से खलियान का काम करने से थकते नहीं है, क्योंकि उससे पैसा आता है, उससे माल आता है। लेकिन अल्लाह के कुरान को 10 मिनट देने से आपको शर्म आती है कि आप उसे 10 मिनट नहीं देते। आप अगर 10 मिनट रोजाना अल्लाह के कुरान के लिए दें, चाहे आपकी उम्र 40 साल हो गई हो, चाहे 50 साल हो गई हो, आप अगर अटक अटक कर पढ़ेंगे, थक मेहनत से पढ़ेंगे, तो यकीन मानिए आपको दोहरा सवाब होगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया। पहला काम आपको क्या करना है कि घर में कुरान पढ़वाना है। बेटी जानती है उसको रोजाना कहिए पढ़ने के, नहीं हो तो लाठी लेके खड़े हो और कहिए ले कुरान और बैठ जाओ। बेटा को कहिए रोजाना पढ़ाइए, घर में कुरान पढ़ने के लिए कहिए। घर में जिन्नात नहीं, घर में बरकत होगी, घर में गुर्बत नहीं रहेगी, घर में तंगदस्ती नहीं रहेगी, हाय हाय परेशान नहीं रहेंगे, हाय हाय नहीं करेंगे। और आप नहीं जानते तो खुद सीखिए, खुद बैठ जाइए और कहिए बेटा कुरान पढ़ो, मैं सुनना चाहता हूं। आप भी बैठ के सुनते रहिए। आप बेटे को कहिएगा कुरान पढ़ो और अपने मोबाइल में लग जाइएगा तो बेटा कुरान नहीं पढ़े। आप कहिए बेटा कुरान पढ़ो और आप खुद बैठे रहिए। सबसे पहला काम ये कीजिए कि कुरान की तिलावत को अपने घर में आम कीजिए। करेंगे इंशाल्लाह, कौन लोग नहीं करेंगे जरा हाथ उठा बताइए। हो रहे हैं क्या? जो लोग करेंगे वो बताइए हाथ उठा के इंशाल्लाह। आप लोग थोड़े रह गए हैं, लेकिन जो लोग नहीं आए या जो लोग चले गए हैं उनको ये बतलाना है कि उसके घर में कुरान पढ़ा जाना चाहिए। मौलाना यूनुस साहब का और उनके रफकाए कार का ये काम, ये प्रोग्राम लोगों को ये पहला पैगाम ये देता है कि वो लोग अपने घरों में कुरान पढ़ेंगे, कुरान पढ़वाएंगे। उस पर गर्द अजीब भी नहीं होनी चाहिए, गर्द जमी भी नहीं होनी चाहिए। सालों साल कुरान रखा हुआ है, उसे कोई उलट कर देखने के लिए तैयार नहीं है। इंशाल्लाह ऐसा नहीं होगा, नहीं होगा इंशाल्लाह। कुरान जो हमारे दरमियान आया था वो इसीलिए आया। आप याद रखिए, हम जिस कौम से ताल्लुक रखते हैं, हम जिस मजहब से ताल्लुक रखते हैं, उस मजहब का पहला काम क्या था? पहला काम है इक्रा, पढ़ो, तालीम हासिल करो, एजुकेशन हासिल करो। कुरान की सबसे पहली वही 10 अगस्त 610 ईस्वी को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गारे एरा में 21वीं रमजानुल मुबारक को जो सबसे पहली वही आई थी उसका सबसे पहला लफ्ज था इक्रा, पढ़ो। एक गैर मुस्लिम एक जलसे में आता है और वो माइक लेकर लोगों से कहता है, ए मुसलमानों, तुम मुसलमान हो, तुम्हारा ईमान कुरान पर है, तुम जवाब दो कि जिस कुरान में कहा है सबसे पहला लफ्ज है इक्रा पढ़ो, आज पूरी दुनिया में मुसलमान पढ़ने के लाइन में, एजुकेशन और तालीम के लाइन में, शिक्षा के लाइन में सबसे नीचे क्यों है? मुसलमानों जवाब दो। खुदा की कसम उस जलसे में उसके किसी के पास जवाब नहीं था, पर आज भी हमारे पास जवाब नहीं है।
हम कहते पैसा नहीं हमारे पास, हम कहां से अपने बच्चे को पढ़ाएं। हफ्ते में दो दिन गोश्त खाएंगे आप, अगर बड़े का खाए तो दो दिन ही 400 रुपए हफ्ते में, महीने में 1600 रुपए या 2000 रुपए। अगर एक दिन भी खस्सी का गोश्त आप महीने में खाते हैं, 700 रुपए इसमें गया। क्या हफ्ते में दो दिन के बजाय एक दिन गोश्त नहीं खा सकते? एक दिन अगर आप गोश्त खाते हैं 800 रुपए आपका बचता है। 800 रुपए महीना अगर आप अपने बच्चे के उस्ताद को दे दें, जो आपके गांव में हाफिज है, जो आपके गांव में आलिम है, जो आपके गांव में मास्टर है, जो आपके बच्चे को ट्यूशन पढ़ाता है, आप बताइए सीने पे हाथ रखकर क्या आपका बच्चा पढ़ेगा या नहीं पढ़ेगा? आप क्या करते हैं? रोजाना गुटखा खाते हैं, नौजवानों का हाल ये है। जितना नया नौजवान है 25-35 साल तक, उन तमाम के मुंह में गुटखा देखिए, जिस गुटखा के खाने से कैंसर हो रहा है। हजारों नौजवान ऐसे हैं, खुद आपके इलाके में ऐसे लोग हैं कि वो कैंसर के मरीज हैं, अस्पताल में मौत और हयात के बीच में तड़प रहे हैं, वो मौत के दहाने पर पहुंच गए हैं। डॉक्टर ने बता दिया है कि जिंदा नहीं रह सकता है। उसके माँ और बाप ने जमीन और जायदाद बेचकर अपने बेटे का इलाज किया, लेकिन वो ठीक नहीं हुए। क्यों? इसलिए कि उसने गुटखा खाकर अपने अंदर कैंसर का मर्ज पैदा कर लिया, कैंसर के मरीज हो गए, उसका फेफड़ा खराब है, उसकी किडनी खराब है, वो जिंदा कहाँ से रह सकेगा? ऐसा गुटखा जो उसको अंदर से खोखला कर रहा है, जो कैंसर जैसे मोहलिक मर्ज का शिकार बना रहा है, उस गुटखा को एक एक दिन में 4 गुटखा कम से कम खाता है। एक गुटखा 25 रुपए का रजनीगंधा आ रहा है, 100 रुपए उसने रोजाना गुटखा में किया। आप एक महीने का हिसाब लगा लीजिए, 3000 रुपए का वो गुटखा खा रहा है। 3000 रुपए एक नौजवान, बेशरम बेगैरत नौजवान गुटके में फेंक देता है, खाकर थूक देता है। लेकिन उसी का बेटा अगर एक मदरसे में पढ़ता है, मौलाना यूनुस साहब के मदरसे में पढ़ रहा हो, किसी मकतब में पढ़ रहा हो, अगर मौलाना यूनुस कहें कि 500 रुपए दे दो महीना, वो देने के लिए तैयार नहीं है। 100 रुपए फीस वो अपने मस्जिद के इमाम को नहीं देता है। हैरत और अफसोस है ऐसे मुसलमान पर। बेगैरत है वो मुसलमान, बेशरम और बेहया है वो मुसलमान जो अपने बच्चे की तालीम पर 200 रुपए खर्च नहीं कर सकता, 500 रुपए खर्च नहीं कर सकता, और गुटखा खाकर थूक देता है महीने में 3000 रुपए। ये कौन सी जिंदगी बसर कर रहे हो? वो बच्चा जिस बच्चे को तुम तालीम दोगे, कल चलकर ये बच्चा तुम्हारी इज्जत करेगा, तुम्हारा लिहाज रखेगा, ये बच्चा दुनिया में भी कामयाब होगा, आखिरत में भी कामयाब होगा। आपको सुनकर हैरत होगी, मुसलमानों के इलाके में अगर एक बड़े मजमे से, लाखों के मजमे से पूछ लीजिए कितने बच्चे हैं जो एमए किया हुआ है, तो एक हाथ ऊपर नहीं उठेगा। एमए किया हुआ आपको कोई नहीं मिल सकता, ग्रेजुएशन किया हुआ नहीं मिल रहा है। मुसलमानों की शिकायत यह है कि उसके पास पैसे नहीं है। जरा देख लो गैर मुस्लिम भाइयों को कि एक औरत अपने बच्चे को डीएम बनाती है, उसका शौहर इंतकाल कर गया है, वो औरत क्या करती है? टोकरी में सब्जी लेकर रोजाना सड़क पर बेचती है, सड़क पर सब्जी बेच बेच कर अपने बच्चे को डीएम बनाती है। एक मर्द है जो कि रिक्शा चलाता है, रिक्शा चलाकर अपने बच्चे को आईपीएस बनाता है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि वो मुसलमान नहीं है, वो गैर मुस्लिम औरत है जिसने सब्जी बेचकर अपने बच्चे को डीएम बना दिया। वो गैर मुस्लिम भाई है जिसने रिक्शा चलाकर अपने बच्चे को आईपीएस बना दिया। है कोई मुसलमान जो इसकी हिम्मत कर सके? नहीं। ऐ मुसलमानों, तुम्हें जागना होगा, तालीम के लाइन में आगे बढ़ना होगा, शिक्षा के लाइन में आगे बढ़ना होगा। गलती मोदी और योगी की नहीं, गलती जालिम बादशाहों की नहीं, गलती तुम्हारी है। तुमने उस तक उस रास्ते को छोड़ दिया जो रास्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बताया था, जो रास्ता कुरान ने बताया था। नतीजा ये है कि तुम जलील और रुसवा हो रहे हो। अल्लाह ने, अल्लाह के रसूल ने बताया था कि तालीम का झंडा अपनाओ, ये तुम्हें बुलंद करेगा, ये तुम्हें कामयाब करेगा, ये माल भी देगा, इज्जत भी देगा। ऐ मुसलमानों, तय करो आज के जलसे में, तय करो
हो आज के जलसे में कि तुम्हें अगर भीख मांगना पड़े भीख मांग लो, तुम्हें मकान के बजाय झोपड़ी में रहना पड़े झोपड़ी में रहो, पन्नी डालकर जिंदगी बसर करना पड़े तुम पन्नी डालकर जिंदगी बसर करो, तुम्हें दो चार दिन भूखा रहना पड़े घर में खाना नहीं बने इसको बर्दाश्त कर लो, लेकिन अपने बच्चों की फीस अदा करो उसे तालीम की लाइन में आगे। तुमने अपने बच्चों को लूला और अपाहिज समझ लिया कि बच्चा अपाहिज है, वो अपना मकान भी नहीं बना सकता, आप जमीन भी खरीद के आप उसे दे रहे हैं, मकान भी बना के दे रहे हैं, कहाँ की अकलमंदी है, आप उन्हें तालीम दे दीजिए वो इस तरह के हजारों मकान खुद बना लेगा। आज हम तालीम के लाइन में पीछे हैं, कहा है किसी कहने वाले ने तालीम एक पावर है, शिक्षा एक ताकत है, जो कौम इससे महरूम रहती है दुनिया उसे लूट कर खसोट कर खा लिया करती है। दूसरा पैगाम है आपके लिए कि सबसे पहले कुरान की तालीम दीजिए फिर दुनिया की तालीम भी दीजिए, बच्चों को डॉक्टर भी बनाइए आईपीएस और इंजीनियर भी बनाइए। आप गरीब हैं, इतने गरीब आप नहीं हैं कि आप 500 रुपए महीना आपके पास नहीं हो सकता है, आप क्या कीजिए अगर कुछ नहीं हो सकता है, आधा किलो चावल एक पाव चावल दिन में और रात में रोजाना बचा कर रख लीजिए, एक दो किलो बनता है पौने दो किलो बनाइए उसी में किस तरह किसी तरह खा लीजिए, एक पाव अगर एक वक्त में बचाते हैं आधा किलो एक दिन में 30 दिन में 15 किलो होता है, उसको 30 रुपए किलो बेच लीजिए कितना हो गया बताइए, 15 को 30 से गुना कीजिए 450 रुपए 500 रुपए महीने में आपके पास आ गया, बताइए आपके बच्चे की फीस निकलेगी या नहीं निकलेगी। दूसरा काम आपको क्या करना है, अपने बच्चों को जाहिल रखना है, रखेंगे जाहिल, हाथ उठा कर बताइए कौन जाहिल रखेंगे, हाथ उठाकर बताइए हम लोग अपने बच्चों को पढ़ाएंगे, हाथ उठाइए, बेटा पोता पर पोता जो भी करीब के हैं सबको पढ़ाएंगे, पढ़ाएंगे इंशाल्लाह, सबसे पहले कुरान की तालीम दीजिए, मदरसे में भेजिए और मदरसा का आदमी जब पैसा मांगने के लिए आपके पास आए तो लोटा ले लीजिए और पिछवाड़ा का जो रास्ता है उससे चले जाइए बांसबाग, बच्चा कह दीजिए मौलाना को कह दो कि अब्बा तो गए हैं खेत, देख लेता है कि मौलाना आ गया, हाथ में अगर रसीद है तो नहीं जैसे शैतान भागता था हजरत उमर बिन खत्ताब को देखकर, वैसे ये गली के पीछे के रास्ते से सीधे भागेगा खेत, और अगर पकड़ा गया ये बेचारा तब तो सोचता है आई बला टाल तू जल तू जलाल तू आई बला टाल तू, और फिर रसीद अगर जबरदस्ती कटवा लिया मौलाना कल ले जाइए, मौलाना को 10 दिन आना पड़ता है बार बार और तब ये पैसा देते, ये कौम कहां से पढ़ेगी, इसका बच्चा पीछे नहीं रहेगा तो किसका बच्चा पीछे रहेगा, जब ये जाहिल रहेगा तो लोग इस पे हुकूमत करेंगे, लोग इनको गुलाम बनाएंगे, अपनी नस्लों की हिफाजत कीजिए, आपकी नस्लें गुलामी के दहाने पर है, कौम ये चाह रही है कि मुसलमान जाहिल रहे, आपको सुनकर हैरत होगी, जहां मुसलमान का स्कूल रहता है वहां अगर एक स्कूल में 500 बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए उस्ताद कितना है, सरकार ने वहां टीचर दिया 2, बच्चा कितना है 500, क्यों, उसका जहन ये है कि मुसलमान का बच्चा पढ़े नहीं वो जाहिल रहे, आप अगर जाहिल रहेंगे तब तो मेरी हुकूमत चलेगी तब तो आप मेरी बात मानेंगे, लेकिन मुसलमान समझने के लिए तैयार नहीं, वो तो कहेंगे मौलाना ऐसे आते हैं बोलते हैं चले जाते हैं, मौलाना का काम है बोलना, हमारा काम है इस कान से सुनना इस कान से निकाल देना, दो कान तो अल्लाह इसीलिए दिया है कि इधर से सुनो इधर से निकाल देना, दो कान क्यों दिया है, दोनों तरफ से आवाज आती है ना ताकि बीच में आवाज टकरा कर दिमाग में जाए, दो कान तो इसलिए है, लेकिन हमने सोचा इधर से आए इधर से निकल जाए, आप अपने गांव के बच्चों के मकतब को मजबूत कीजिए मदरसे को मजबूत कीजिए,
मदरसे में इतना पैसा दीजिए कि वो उस्ताद को 10 से 15 हजार दे सके, मास्टर रख सके, आपको यहां वहां अपने बच्चों को लेकर भागना नहीं है। तालीम को मजबूत कीजिए, करेंगे मजबूत इंशाल्लाह। जोर से बोले, जरा हाथ उठाकर बताइए। ये लोग सोच रहे मौलाना तो फंसा लिए कि थोड़ी देर बोलेंगे, अब बोलते चले जा रहे। आप लोग कौन नहीं सुनना चाहते, जरा हाथ उठाकर बताइए। सुनेंगे तो थोड़ी देर और बोलता हूं, घबराइए मत। नंबर एक, मैंने आपको बतलाया कुरान की तिलावत हर एक घर में होना चाहिए। बेटे से करवाइए, बीवी से करवाइए, बेटी से करवाइए, खुद बैठ के सुनिए, खुद मोबाइल में मत पड़ जाइए, खुद मत बाहर चले जाइए, ताकि आपका बेटा पढ़े, आपकी बेटी पढ़े, आपके घर में बरकत। दूसरा काम, कोई भी बच्चा जाहिल न रहे, हर बच्चे को पहले कुरान पढ़ाइए, मैट्रिक पास कीजिए, इंटर पास कीजिए, एमए तक पढ़ाइए, उसे डॉक्टर बनवाइए, उसे इंजीनियर बनवाइए, तभी आपका मुस्तकबिल इस मुल्क में महफूज रहेगा। वरना याद रखिए कि इस मुल्क से खीरे और ककड़ी की तरह काट कर आप फेंक दिए जाएंगे। रहमानी छट्टी में एक बच्चा पढ़ा, इंजीनियर बना, जिसे हजरत मौलाना मोहम्मद वली साहब रहमानी नव्वर अल्लाह मरकदा ने कायम किया। 20 लाख रुपए महीना अब वो कमा रहा है। उसका बाप ठेले पे अंडा बेचता था। अब आप बताइए, उसके घर में 20 लाख रुपए आने लगा। अगर उसका बाप ये चाहता कि बेटे को भी साथ में लेकर अंडा बेचवाएं, वो भी अंडा बेचता, तो जिंदगी भर वो अंडा बेचता रहता नहीं रहता। आज 20 लाख रुपए वो कमा रहा है, उसकी घर की हालत ठीक हुई या नहीं हुई, उसका जो बेटा होगा वो भी पढ़ेगा या नहीं पढ़ेगा, उसकी भी हालत ठीक होगी या नहीं होगी, उसके पोते की हालत ठीक होगी या नहीं होगी। 3 नस्ल आगे देख लीजिए कि माल मजबूत होगा या नहीं होगा। तालीम आई, माल आया, और जब माल आता है तो 2000 के नोट पर, हरा हरा नोट पर वोट भी मिल जाता है, फिर उस सियासत भी उसके कब्जे में आ जाएगी, एमएलए एमपी भी वही बनेगी। तालीम हासिल कीजिए, माल भी आएगा और सियासी कुव्वत भी आएगी, ताकत भी आएगी। आपको अंदाजा नहीं है 2000 नोट गायब हो गया नहीं हो गया, सब निकलेगा 2024 में। मुसलमान को एक नोट जैसे सूंघा दिया ना, तब वो नशा में मारने लगे, उसको कहां वोट देना कुछ नहीं समझ में आएगा, वो 2000 का नोट जहां चाहेगा वहां लेके चला जाएगा। तालीम हासिल कीजिए, माली हालत मजबूत होगी, जब माली हालत मजबूत होगी सियासी कुव्वत आपके हाथ में आएगी, मुल्क का मुस्तकबिल आपके हाथ में होगा, वरना मुल्क से खुरच कर आप खत्म कर दिए जाएंगे। कुरान इसलिए आया है कि तिलावत करते हम कुरान की, कुरान इसलिए आया है कि हम कुरान के मानी को समझते, उसके मफहूम को समझते। अगर मौलाना जलसे में बैठकर, मस्जिद में बैठकर कुरान का माने बयान करने लगे, कुरान का मतलब समझाने लगे, तो हम भागते हैं उसको देखकर कि हमें नहीं सुनना है, हमें नहीं समझना है। कुरान इसलिए आया था कि उसका दूसरा बुनियादी मकसद था कि कुरान के मानी को समझते, कुरान के मफहूम को समझते। कुरान इसलिए आया था कि उसका तीसरा बुनियादी मकसद था कि हम कुरान पे अमल करते, कुरान की बातों को मानते। आप देख लीजिए कितने लोग कुरान की बातों को मान रहे हैं। कुरान कहता है, या अय्युहल्लज़ीन आमनु इन्नमल खमरु वल मैसिर वल अनसाब वल अज़लामु रिज्सुम मिन अमलिश शैतान फजतनिबू। ए ईमान वालों, शराब, जुआ, बुतों पे चढ़ाई जाने वाली चीज, बदफाली लेना, ये सब गंदी चीज है, शैतान का अमल है। फजतनिबू, इससे बचो। शैतान चाहता है कि शराब के जरिया
अफीम के जरिया, चर्स के जरिया, भंग के जरिया, नशा की चीज के जरिया तुम्हारे दरमियान अदावत पैदा कर दे, दुश्मनी पैदा कर दे। शैतान चाहता है यसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाह, तुम्हें अल्लाह के जिक्र से रोक दे, तुम्हें नमाज से रोक दे। ए लोगो, ये इतनी गंदी चीज है, ये इतनी गंदी चीज है। फहल अंतुम मुंतहून, क्या अब भी तुम बाज नहीं आओगे? साफ कुरान ऐलान करता है कि शराब हराम है। जिस तरह सूअर का गोश्त कोई खाता है वो हराम है, शराब भी हराम है, चर्स भी हराम है, भंग भी हराम है। नीतीश जी ने अगर शराब को हराम कर दिया तो भंग की गोली मिल रही है, चर्स मिल रहा है। हमारा नौजवान पैसा खर्च करके चर्स खा रहा है, भंग इस्तेमाल कर रहा है, बॉर्डर पार करता है, झारखंड है, वहां से शराब की बोतलें लाता है और आसानी के साथ शराब वो पी रहा है। वो शराब जो उसकी अक्ल को खत्म कर देता है, वो शराब के शराब पीने वाला रोड पर पड़ा हुआ गिरा हुआ है, कुत्ता उसके मुंह में पेशाब कर रहा है और वो कह रहा है शुक्रिया भाई तुमने पानी पिला दिया, शुक्रिया भाई तुमने पानी पिला दिया। आप अंदाजा लगाइए कि शराब उसकी अक्ल को कहां तक पहुंचा देता है। शराब पीकर आता है, बीवी की पिटाई कर रहा है, बीवी को मार रहा है, वो बीवी जिसने उसके लिए सब कुछ छोड़ दिया। कुरान ने कहा शराब नहीं पीना है। बोलिए हम अमल कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं। शराब नहीं पीजिए, जुआ छोड़ दीजिए, खैनी गुटखा सबसे धीरे धीरे परहेज कीजिए। कुरान ने यह बतलाया या अय्युहल लदीन आमनु तक्कुल्लाह वदरू मा बकिया मिन रिबा, ए लोगों अल्लाह से डरो, सूद को छोड़ दो, सूदी कारोबार को बंद कर दो। आप देख लीजिए लोग सूद ले रहे हैं, सूद दे रहे हैं, रिश्वत दे रहे हैं, रिश्वत दे रहे हैं, सब्सक्राइब टू माय चैनल, हराम माल को खा रहे हैं। आल्सो प्रेस दिस बेल आइकन। सूरत-ए-हाल ये है कि कुरान पे अमल करना चाहिए, हमने कुरान पे अमल करना बंद कर दिया, जिसका नतीजा क्या है, हम जलील और रुस्वा हो रहे हैं। करेंगे हम लोग कुरान पे अमल इंशाअल्लाह। जरा हाथ उठा के बताइए आज से सूद लेंगे? अरे कहिए सूद नहीं लेंगे, हाथ उठाइए, सूद नहीं लेंगे, चोरी नहीं करेंगे, डकैती नहीं करेंगे, बेईमानी नहीं करेंगे, दूसरों की जमीन नहीं दबाएंगे, गरीबों का हक नहीं मारेंगे, कमजोरों और बेकसों को नहीं सताएंगे, हम छोटों पर रहम करेंगे, बड़ों की इज्जत करेंगे, हम घर को साफ रखेंगे, दरवाजे को साफ रखेंगे, आंगन को साफ रखेंगे, सड़क पर गाय का पेशाब गाय का पखाना नहीं रहने देंगे, उसे साफ सुथरा करेंगे। ये तय कीजिए तो समझा जाएगा आप कुरान वाले हैं, आप इस्लाम वाले हैं, आप मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवाने हैं। कुरान इसीलिए आया था कि हम उसकी तिलावत करें, उसके मानी को समझें, उस पर अमल करें। करेंगे अमल ऐसा इंशाअल्लाह। चूंकि मजमा बिखर गया है और आप लोग भी सुस्त हो रहे हैं, बस जरूरत इस बात की है कि जो बात आपसे कही गई उस पर अमल कीजिए। नंबर एक, तिलावत, कुरान की तिलावत हर घर में होना चाहिए। नंबर दो, हर घर का बच्चा पढ़ा हुआ हो, चाहे घर बेचकर, जमीन बेचकर, भूखा रहकर, जरूरत पड़े भीख मांगकर पढ़ाना पड़े, अपने बच्चों को पढ़ाइए और कुरान के मानी को समझिए, कुरान पर अमल कीजिए। नशा को बंद कर दीजिए, नशा की तमाम चीजों को छोड़ दीजिए, सूद को छोड़ दीजिए, जुल्म को छोड़ दीजिए, भाई पे जुल्म मत कीजिए, पड़ोसी को मत सताइए, घर को साफ रखिए, दरवाजों को साफ रखिए। जरूरत इस बात की है कि इन बातों को आप खुद भी अमल कीजिए, अपने भाइयों को भी बताइए। आप कल जाकर बताइएगा कि जलसे में हमने सुना है ये, ए लोगों तुम इस पे अमल करो। बताएंगे ऐसा इंशाअल्लाह। एक आदमी कम से कम कितने को बताएंगे? पांच आदमी कितने को बताएंगे? बोलिए, 50 आदमी है ना यहाँ, पांच को बताइएगा हर एक आदमी, कितना आदमी हो जाएगा? 50 को पांच से गुना कीजिए, कितना हुआ? अरे हिसाब भी नहीं आता।
250 कितने हो गए? वो लोग दूसरों को बताएंगे, बहुत लोग हो जाएंगे। दुआ कीजिए अल्लाह हमें भी और आप तमाम हज़रात को कहने और सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। इक़बाल बड़ा उपदेशक है, मन बातों में मोह लेता है। गुफ्तार का ये गाजी तो बना, किरदार का गाजी बन न सका। मस्जिद तो बना रीशब भर में, ईमां की हरारत वालों ने। मन अपना पुराना पापी है, बरसों में नमाजी बन न सका। गुफ्तगू ये कि खुदा है सब कुछ, गुफ्तगू ये कि खुदा है सब कुछ, अमल ये कि खुदा कुछ भी नहीं।